हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके ही चैनल में जिसका नाम है मैकेनिकल सुमन। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें और शेयर भी करें। अगर आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर चाहिए तो इस वीडियो के अंत में मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा। हमारी फेसबुक और ट्विटर और भी सोशल नेटवर्किंग की लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगते हो तो कमेंट में भी जरूर लिखें, और आप क्या देखना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं, वो हमारी वीडियो के कमेंट में लिखे ताकि हम भी जाने कि आपको क्या पसंद है। और ज्यादा ना देर करते हुए दोस्तों, मैं आपसे ये कहूंगा कि चलिए वीडियो देखते हैं। ओके। हाय फ्रेंड्स, आज आपके लिए लाया हूँ मैं माइक्रोटेक का 610 ईवी। दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। इसमें आप देखिए कि बजर बज रही है लेकिन कोई भी इंडिकेटर नहीं जल रही है और ना ही इसमें से कोई भी आउटपुट सप्लाई दे रही है। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके लिए हम देखेंगे कि आखिर ये पोजीशन क्यों है। तो सबसे पहले हम डीसी वोल्ट मापेंगे। देखिए हमारे डीसी वोल्ट ओके है, 14.46 के आसपास है, यानी कि बैटरी हमारी फुल चार्ज है। इसके बाद भी बैटरी पे हमारी लो की या फिर इंडिकेट कुछ भी नहीं कर रही है, सिर्फ बजर की आवाज़ आ रही है और ना ऑसिलेटर बन रहा है और ना ही आउटपुट पे कोई सप्लाई दे रही है। तो दोस्तों, ऐसा अगर प्रॉब्लम आता है तो सबसे पहले हम जो 7805 लगा हुआ है, हम उनमें से 7805 की वोल्ट मापेंगे कि हमारी 7805 की वोल्ट सही है कि नहीं है। उसके बाद हम सबसे पहले इसकी पिनो की वोल्टेज माप लेंगे जो जनरली मापी जाती है, और यानी कि 7805 पर अगर आपकी वोल्टेज ओके है तो उसके बाद थोड़ी हम किट को बाहर निकालेंगे ओपन करके। और जब किट ओपन हो जाए तो सबसे पहले दोस्तों आप ऐसा करें कि जो इसमें क्रिस्टल लगी हुई होती है, आप उस क्रिस्टल को अगर ड्राई सोल्ड है तो उसे सोल्ड कर दे, और अगर ड्राई सोल्ड नहीं है तो आप उस जगह पर सिर्फ क्रिस्टल चेंज कर दे। और मैंने इसकी क्रिस्टल को चेंज कर दिया है क्योंकि, और क्रिस्टल चेंज करने के बाद आप इस पर डायरेक्ट सप्लाई दे दे, यानी कि निगेटिव और पॉजिटिव से। तो अब देखिए बजर बजना बंद हो गया है, तो हम पल्स वोल्टेज माप लेते हैं। आप देख सकते हैं कि पल्स वोल्टेज इसमें ओके है। तो इसे हम दोबारा इन्वर्टर में कस देंगे। जब हमारी पल्स वोल्टेज ओके होगी और बजर से आवाज़ बंद हो गया तो हम डायरेक्ट लगा देंगे, बैटरी पर से कनेक्ट करेंगे और उसके बाद सप्लाई देकर चेक करेंगे कि हमारी ओके होगी कि नहीं ओके होगी। जबकि आपकी पल्स वोल्टेज ओके होने से यानी है कि आपकी इन्वर्टर जो है ओके हो चुकी है। तो दोस्तों, ये क्रिस्टल का फॉल्ट है। जब भी आपकी इन्वर्टर से में कोई इंडिकेट ना करता हो और बजर की आवाज़ आती हो या फिर बजर की आवाज़ ना भी आती हो, ये देखिए हमारी एकदम 100% ओके है। ये हमारे आउटपुट पर सप्लाई दे रही है, और यानी कि वो क्रिस्टल की फॉल्ट है, जिससे क्रिस्टल से आपकी प्रोग्रामिंग ऐसी वर्क नहीं करेगी क्रिस्टल ख़राब होने के कारण। तो सेट डेड की तरह होगा, लेकिन सेट डेड नहीं होकर इसमें बजर आवाज़ करेगी। फिर हम वेरिएक से कनेक्ट करके हम AC वोल्ट की इनपुट दे देंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपकी AC पर कन्वर्ट हो रही है कि नहीं हो रही है। और AC पर कन्वर्ट होने के बाद अगर आप चार्जिंग भी चेक कर सकते हैं। मेरे ख्याल से
सब कुछ 100% ओके हो गया है। और दोस्तों, अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम आए या फिर कैसा ऐसा कोई अनुभव आए तो आप भी हमें कमेंट में ज़रूर लिखें या फिर हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। तो दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। ये वीडियो थोड़ी सी छोटी बनाई हमने ताकि आप मेन बात समझ सकें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।